लोग सच में डरे हुए हैं। आप कश्मीर के मुद्दे को भड़काएंगे और देश के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। आज रात चैनल पे द एंड ऑफ नरेंद्र मोदी। एक मामूली चाय वाला इस देश का पीएम बनेगा। सबकी चाय, मोदी की चाय। काका ले लो चाय। ए नरू, तू झंडे को देख के ऐसे क्यों करता है? तू मंदिर को देखकर ऐसा क्यों करता है? माँ, मैं सन्यासी बनना चाहता हूँ। जो देश को चाहते हैं वो और कुछ नहीं चाहते। आरएसएस सिर्फ एक संगठन नहीं, एक सेना है। सब तैयार? गिरफ्तार करवाना है। पुलिस ने पूरी कॉलोनी को चारों तरफ से घेर लिया। बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है। देश के हर कोने में ये तिरंगा लहराएगा। हिंदुस्तान आतंक से नहीं, आतंक हिंदुस्तान से डरेगा। जब तक हिंदुस्तान की महिलाएं मजबूर हैं, ये देश कभी मजबूत नहीं हो सकता। जय जय गरवी गुजरात। हिंदुस्तान बनने के बाद भी हम हिंदुस्तानी नहीं बन पाए। मेरा गुजरात चल रहा है। इस देश की किस्मत बदलनी है तो पहले अपने भाग्य का सामना करना पड़ेगा। जब तक मेरे सारे लोग सुरक्षित नहीं हो जाते, मैं यहां से नहीं हिलने वाला। टाटा साहब, जो डिसीजन 1 मिनट में नहीं होता वो डिसीजन ही नहीं होता। चेतावनी देता हूं मैं पाकिस्तान को, अगर दोबारा हम पर हाथ उठाया तो हाथ काट दूंगा। तुमने हमारा बलिदान देखा है, अब बदला भी देखोगे। भारत